वेलकम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे कॉन्सेप्ट डिकोडर पे। कॉन्सेप्ट डिकोडर आप सभी का स्वागत करता है। तो सिलेक्शन अगर लेना है तो यहीं से होगा फाइनल। तो मैं आ गया हूं इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को लेके, और ये जो वीडियो सीरीज होगा ना, इसमें हम सारे एसएससी जेई के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ही सॉल्व करेंगे, टारगेट करेंगे। बट ये वीडियो सीरीज ऐसा होगा कि आपको 2 घंटा लगातार, 3 घंटा लगातार, 10 घंटे लगातार बैठ के फ्रस्ट्रेट होने का जरूरत नहीं है। हम ऐसे छोटे छोटे 5 मिनट वाले, 7 मिनट वाले, 6 मिनट वाले, 5 मिनट, 7 मिनट, 6 मिनट ऐसे वीडियोस लेके आएंगे, जिसमें मतलब कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस डिस्कस कर लिया जाए, और इस तरह से पूरा का पूरा एसएससी जेई का प्रीवियस ईयर सारा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया जाए। चलिए चालू करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। क्वेश्चन नंबर 32, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट इज मेजर्ड एट। कितने दिन में मेजर किया जाता है? 28 डेज पे। क्यों 28 डेज पे मेजर किया जाता है? क्योंकि 28 डेज पे जो कंक्रीट का स्ट्रेंथ है वो लगभग 99.9% अचीव हो जाती है ना। जैसे आपका 25 ग्रेड ऑफ कंक्रीट M25, तो 25 न्यूटन पर mm स्क्वायर का स्ट्रेंथ आपको मिलता हुआ चलेगा। स्लम्प टेस्ट इज यूज्ड फॉर व्हाट? वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट। वर्केबिलिटी को फाइंड आउट करने के लिए हम स्लम्प टेस्ट यूज करते हैं। ये एक तरह का फील्ड में टेस्टिंग होता है। स्लम्प टेस्टिंग एक तरह का ऐसा कोन होता है, ठीक है, स्लम्प कोन। इसमें कंक्रीट भरते हैं, फिर इस कोन को उठाते हैं, फिर जो सबसिडेंस है उसको मेजर किया जाता है, वही होता है स्लम्प वैल्यू। श्रिंकेज ऑफ कंक्रीट कैन बी रिड्यूस्ड बाय यूजिंग। मतलब इनमें से कौन कौन सा स्टेटमेंट ट्रू होगा जिसको यूज करके आप श्रिंकेज ऑफ कंक्रीट को रिड्यूस कर सकते हैं? लो वाटर सीमेंट रेशियो। बिल्कुल, वाटर सीमेंट रेशियो लो होने का मतलब है पानी ही कम है, तो पानी एक्चुअली इवापोरेट करेगा तब ना ज्यादा श्रिंकेज होता है, ठीक है। लेस सीमेंट कंटेंट ही लेस है, तो जो पोर बनेंगे, जेल पोर, उसमें जो वाटर जाएगा वो भी लेस होगा। समझ गए? क्योंकि सीमेंट कंटेंट लेस है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो पानी रिक्वायरमेंट हुई होगी, वाटर की रिक्वायरमेंट वो भी लेस हुई होगी, तो भी श्रिंकेज रिड्यूस होता है। फिर प्रॉपर कंक्रीट मिक्सिंग, वेरी मच इंपॉर्टेंट पार्ट, प्रॉपर कंक्रीट मिक्सिंग। तो ऑल दिस 3 स्टेटमेंट आर करेक्ट, सो ऑल द अबव means shrinkage can be reduced by decreasing the water cement ratio, by reducing the cement content in the concrete, by proper design mix of concrete. ये क्वेश्चन पढ़िए। The operation of removing humps and hollows of uniform concrete surface is known as। देखिए यहाँ पे 4 ऑप्शन है, ये सभी कुछ इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्लोटिंग है, स्क्रीडिंग है, ट्रोलिंग है एंड फिनिशिंग। फिनिशिंग मतलब एक ओवरऑल प्रोसेस है, ठीक है। ये कोई ऑपरेशन नहीं है, इट इज कंप्लीट प्रोसेस, इट इज प्रोसेस, ठीक है। ये कोई ऑपरेशन नहीं है। फिनिशिंग के अंदर में डिफरेंट ऑपरेशन होती है, फिनिशिंग के अंदर डिफरेंट ऑपरेशंस होती है, और वो जो डिफरेंट ऑपरेशंस है वो कौन कौन सा है? स्क्रीडिंग, फ्लोटिंग, ट्रोलिंग, है ना। अब ऑर्डर भी आपको मैं बता देता हूं। सबसे पहला होता है स्क्रीडिंग। स्क्रीडिंग हम सबसे पहले करते हैं, ठीक है। सेकेंड हम करते हैं फ्लोटिंग। वुडन फ्लोट वगैरह को यूज करके आपने देखा होगा मिस्त्री लोग चलाते हैं, है ना, सरफेस के ऊपर, तब थपथपाते हैं, चलाते हैं। उसके बाद ट्रोवलिंग किया जाता है, ट्रोवेल को यूज करके, थापी को यूज करके फिर किया जाता है। तो ये लास्ट स्टेज है फिनिशिंग को प्रॉपरली अचीव करने का, दैट इज योर ट्रोवलिंग। ये जनरली ट्रोवेल जो होती है ये स्टील की होती है। थापी बोलते हो ना, थापी मिस्त्री, है ना। स्क्रीडिंग, देखिए स्क्रीडिंग इज डन बाय यूजिंग स्क्रीडर। और यहाँ पे जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, द ऑपरेशन ऑफ रिमूविंग हम्प एंड हॉलोस ऑफ यूनिफॉर्म कंक्रीट सरफेस, इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम स्क्रीडिंग कहते हैं, ठीक है। मतलब ये मान लो कंक्रीट सरफेस बनाया, तो इस तरह का कंक्रीट सरफेस आपने बना दिया, तो स्क्रीडर लाएंगे, चला देंगे, तो ये एक लेवल में पहले आ जाएगा। उसके बाद हम फ्लोट करेंगे, है ना, मतलब वुडन फ्लोट को लेके चलाएंगे इसके ऊपर, तो थोड़ा एक सरफेस स्मूथ फिनिश मिलता हुआ चलेगा। सरफेस पे जो इरेगुलरिटी है, स्मूथ फ्लोटिंग क्यों करेंगे? जो छोटे छोटे स्मॉल इरेगुलरिटी बच जाएंगे उसको रिमूव करने के लिए फ्लोटिंग करेंगे। दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप पे ट्राउलिंग करेंगे, मतलब और अच्छे से थोड़ा फिनिशिंग को करेंगे बाय यूजिंग ए स्टील ट्रावल, हम ट्राउलिंग करेंगे। तो ये तीनों जो ऑपरेशन है, दिस आर पार्ट ऑफ कंप्लीट फिनिशिंग प्रोसेस। समझ में आया? फिनिशिंग एक प्रोसेस है। अगर कंक्रीट आपका हार्ड है, हार्डनेस वो प्रॉपर्टी है ना, जिसके कारण आप फिनिशिंग को प्रॉपरली नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, टू एस्टिमेट 28 डे स्ट्रेंथ, क्रशिंग स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट क्यूब फ्रॉम 7 डे
क्यूब स्ट्रेंथ, वी मल्टीप्लाई 7 डे क्यूब स्ट्रेंथ बाय, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, याद करिए मैंने बोल रखा था 7 डे स्ट्रेंथ इक्वल टू कितना होता है 2/3 ऑफ 28 डे स्ट्रेंथ। ठीक है, तो आपके पास 7 डे का स्ट्रेंथ मालूम है, 28 डे का स्ट्रेंथ निकालना है, तो 7 डे का स्ट्रेंथ जो भी होगा इंटू 3/2 कर देंगे तो इक्वल टू 28 डे का स्ट्रेंथ, 3/2 माने 1.5, मतलब ऑप्शन नंबर सी विल बी करेक्ट। क्वेश्चन पढ़िए, विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड में बी यूज फॉर गेटिंग ए मोर वर्केबल कॉन्क्रीट। देखिए वर्केबिलिटी को अटेन, ज्यादा वर्केबिलिटी चाहिए, मतलब आप ये समझिएगा कि ये कॉन्क्रीट मास में जो फ्रिक्शन है वो कम होना चाहिए, तो आपको वर्केबिलिटी ज्यादा मिलेगा। तो ऑप्शंस देखिए, बाय इंक्रीजिंग सीमेंट कंटेंट, ये ज्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा है ना, तो आगे बढ़ते चलते हैं। बाय डिक्रीजिंग वाटर सीमेंट रेशियो, अरे नहीं, वाटर सीमेंट रेशियो को डिक्रीज करेंगे तो वर्केबिलिटी हमारा कम होगा, इंक्रीज करना होगा वाटर सीमेंट रेशियो, है ना, W/C रेशियो इंक्रीज करेंगे तो वर्केबिलिटी बढ़ता हुआ नजर आएगा। बाय यूजिंग एंगुलर एग्रीगेट इन प्लेस ऑफ राउंड वन, नहीं, एंगुलर एग्रीगेट यूज करने से ग्रिप या फिर बॉन्डिंग बढ़ेगी लेकिन वर्केबिलिटी कम होगी कहीं ना कहीं। डी, बाय रिड्यूसिंग द साइज ऑफ एग्रीगेट, नहीं, फॉर ए कांस्टेंट वॉल्यूम स्मॉल साइज, तो ज्यादा सरफेस एरिया तो ज्यादा फ्रिक्शन, ज्यादा हेड लॉस, फ्लो को ज्यादा रेजिस्टेंस, फ्लो ऑफ कंक्रीट को ज्यादा रेजिस्टेंस, तो वर्केबिलिटी विल डिक्रीज। नन ऑफ दिस, ये भी नहीं। कौन सा, इंक्रीज सीमेंट कंटेंट, सीमेंट कंटेंट बढ़ाओगे तो उसके करस्पॉन्डिंग हमको वाटर कंटेंट भी बढ़ानी होगी, प्लस सीमेंट कंटेंट बढ़ने के कारण क्या होगा, ज्यादा सीमेंट पेस्ट आपका बनेगा जो कि एग्रीगेट के सरफेस को अच्छे से लुब्रिकेट करेगा, इट विल लुब्रिकेशन इफेक्ट आएगी जिस कारण से वर्केबिलिटी बढ़ेगी। तो बाय इंक्रीजिंग सीमेंट कंटेंट वी कैन इंक्रीज द वर्केबिलिटी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इज करेक्ट। नाउ क्वेश्चन, प्रेजेंस ऑफ ऑयल इन वाटर फॉर कंक्रीट, मतलब जो हम वाटर यूज करेंगे कंक्रीट को बनाने में, उस वाटर में अगर ऑयल है तो क्या होगा, गिव स्मूथ सरफेस, गिव मोर स्लम्प, इंप्रूव स्ट्रेंथ। मोर स्लम्प मतलब वर्केबिलिटी आपको ज्यादा मिल रहा है क्या, स्ट्रेंथ आपको ज्यादा मिल रहा है क्या, स्मूथ सरफेस फिनिश मिल रहा है क्या, तो इन तीनों में से कुछ नहीं होगा बल्कि रेड्यूस इन स्ट्रेंथ होगा, क्योंकि ऑयल अगर रहेगा उस पर्टिकुलर पानी में तो हाइड्रेशन अच्छे से नहीं हो पाएगी, इट विल इफेक्ट हाइड्रेशन प्रोसेस, हाइड्रेशन नहीं हो पाएगा अच्छे से, hinder the hydration process, so it will affect the strength of concrete. Next, the initial setting time of fresh concrete could be, देखिए, it can be greater than 30 मिनट, ऑप्शन नंबर बी विल बी करेक्ट। आप ध्यान रखिएगा 30 मिनट से ज्यादा हो सकता है, IST जो है आधा घंटा से ज्यादा हो सकता है, स्लो सेटिंग सीमेंट वगैरह का IST आधा घंटा से ज्यादा ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लो वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट कन्फर्म्स टू ए स्लम्प वैल्यू ऑफ, ठीक है, मतलब अगर वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट लो है तो उसके करस्पॉन्डिंग स्लम्प कितना होगा, ये टेबल इंडियन स्टैंडर्ड IS कोड 456 में गिवन है, ठीक है, 456 में गिवन है, एंड इसके करस्पॉन्डिंग जो स्लम्प होती है करस्पॉन्डिंग टू लो वर्केबिलिटी, दिस इज योर 25 to 75 mm, इस रेंज में होता है लो वर्केबिलिटी के करस्पॉन्डिंग स्लम्प। ठीक है, तो ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे अलग अलग तरह से क्वेश्चन पूछते हैं, तो मैं इसमें आपको लिखवा देता हूँ। ओके, तो ये जो टेबल नीचे मैं लिखवा रहा हूँ इसको एज ए नोट बना के आप लिख लीजिएगा, और इस नोट में हम देखिए क्या लिखवा रहे हैं, डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी, कितने डिग्री में, एक्सट्रीमली लो, वेरी लो, लो, मीडियम एंड हाई डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी। इसके करस्पॉन्डिंग जो कॉन्क्रीट है उसका कंसिस्टेंसी क्या होता है, इसके करस्पॉन्डिंग उस कंक्रीट का कंसिस्टेंसी क्या होता है, फिर वर्केबिलिटी टेस्ट के डिफरेंट वैल्यूज क्या होते हैं, जैसे स्लम्प टेस्ट के डिफरेंट वैल्यू, कॉम्पैक्टिंग फैक्टर टेस्ट के डिफरेंट वैल्यू, वीवी टेस्ट के वीवी टाइम जो होगा इस सेकंड में, इनके डिफरेंट वैल्यू, प्लस इनका यूजेस कहाँ कहाँ पे किया जाता है। ये टेबल एज इट इज नोट बना के आप लिख लीजिएगा, मैं यहाँ पे आपको दे देता हूँ और इसको याद करना है, वेरी मच इंपॉर्टेंट। तो हमने एक शॉर्ट फॉर्म में इस टेबल को लिखने का कोशिश किया है। आप देखिए डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी के करस्पॉन्डिंग जो कंसिस्टेंसी है, एक्सट्रीम लो डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी मॉइस्ट अर्थ, फिर वेरी लो मीन्स वेरी ड्राई कंसिस्टेंसी, लो मीन्स ड्राई कंसिस्टेंसी, मीडियम वर्केबिलिटी के करस्पॉन्डिंग प्लास्टिक स्टेट में, हाई वर्केबिलिटी के करस्पॉन्डिंग सेमी फ्लूइड में, वेरी हाई अगर होगा यहाँ पे, वेरी हाई भी एक होता है, अगर वेरी हाई है तो फ्लूइड स्टेट में होगा आपका कंक्रीट, है ना, जो कंसिस्टेंसी विल बी, इट विल बी डिफाइंड एज फ्लूइड। स्लम्प वैल्यू आपका 0 आएगा फॉर एक्सट्रीम लो, फिर धीरे धीरे स्लम्प की वैल्यू इंक्रीज होगी, जैसे डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी बढ़ रही है स्लम्प का वैल्यू आपका बढ़ता हुआ नजर आएगा, 0, 0 से 25, 25 से 50, 50 से 100, 100 से 175, ऐसे स्लम्प की वैल्यू बढ़ रही है। उस तरह से ही जैसे डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी बढ़ेगी कॉम्पैक्टिंग फैक्टर का भी वैल्यू बढ़ेगा, जैसे 0.65 टू 0.7 पहले, फिर 0.7 टू 0.8, 0.8 टू 0.85, 0.85 टू 0.95, 0.95 टू 0.1, है ना। देखिए
ऐसा कंक्रीट जो खुद में आपस में मतलब कॉम्पैक्शन हो जाए, उसमें किसी भी तरह से हमको कोई हैंड कॉम्पैक्शन या फिर मैनुअल वाइब्रेटर वगैरह का यूज करने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे कंक्रीट को सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट कहते हैं। उसका वर्केबिलिटी काफी हाई होता है। तो अगर वर्केबिलिटी काफी हाई होगा, इसके करस्पॉन्डिंग जो आपका कॉम्पैक्टिंग फैक्टर मिलेगी लगभग अप्रोक्सीमेटली 1 होती है। तो कॉम्पैक्टिंग फैक्टर फॉर ए सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट इज नियरली 1, है ना। तो ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन भी कभी कभी पूछ लिया जाता है। प्लस वीबी टाइम देखिए, वीबी टाइम जैसे डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी बढ़ेगा वीबी टाइम डिक्रीज हो रहा है, वीबी टाइम कमेगा, है ना। वीबी टाइम डिक्रीजेस एज डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी इंक्रीजेस। तो ये लॉजिक भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन में पूछे गए हैं। क्लियर है। और वेरी हाई वर्केबिलिटी होगा तो वीबी टाइम हो जाएगा आपका 0 फॉर वेरी हाई वर्केबिलिटी, एंड फॉर वेरी हाई वर्केबिलिटी कॉम्पैक्टिंग फैक्टर इज 1, स्लप वैल्यू इससे और थोड़ा ज्यादा। ठीक है। तो इसका यूजेस देखिए, पहला लो वर्केबिलिटी, वेरी एक्सट्रीमली लो प्रीकास्ट पेविंग स्लैब, फिर वेरी लो वर्केबिलिटी रोड में यूज करेंगे इस कंक्रीट को, लेकिन पावर वाइब्रेशन करना होगा। उससे थोड़ा और वर्केबिलिटी बढ़ाएंगे तो उस तरह का कंक्रीट को मास कंक्रीटिंग या फिर लाइट रिइंफोर्स सेक्शन में यूज कर सकते हैं, या फिर रोड में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वहां पे फिर पावर वाइब्रेशन की जरूरत नहीं है, हैंड वाइब्रेशन को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट फ्लैट्स, पावर वाइब्रेशन मतलब रोड वाइब्रेटर को यूज करेंगे। अगर मीडियम वर्केबिलिटी है फ्लैट स्लैब हैवीली रिइंफोर्स सेक्शन में हम मीडियम वर्केबिलिटी वाला कंक्रीट को यूज करेंगे। हाई वर्केबिलिटी वाला कंक्रीट को आरसी ऐसे रिइंफोर्स कंक्रीट सेक्शन में यूज करेंगे जहां पर रिइंफोर्समेंट ज्यादा है और वहां तक वाइब्रेटर हम नहीं डाल सकते। तो ऐसे केसेस में हमें एक ऐसा कंक्रीट चाहिए होगा जो अपने आप कॉम्पैक्ट हो जाए। जैसे अंडरग्राउंड कंक्रीटिंग वगैरह करेंगे तो वहां पर आपको वेरी हाई वर्केबिलिटी वाला कंक्रीट यूज करना पड़ेगा। ट्रीमी पाइप कंक्रीटिंग में वेरी हाई डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी वाला कंक्रीट को हम यूज करते हैं। क्लियर है। सो ये टेबल को ध्यान रखिएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ध्यान रखिए, बार बार रिवीजन करते रहिएगा। इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। और इस पर्टिकुलर टेबल से मैं बोलता हूं आगे आने वाले परीक्षाओं में, चाहे जो भी आप एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे हैं एई जेई लेवल का, हर एक एग्जाम में इस टेबल से एक ना एक क्वेश्चन होगा। तो दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। लास्ट में जाते जाते ये कहना चाहूंगा कि इफ यू आर न्यू टू चैनल देन सब्सक्राइब टू चैनल। इफ यू वांट टू प्रिपेयर फॉर एसएससी जेई सिविल स्टेट एई जेई एग्जामिनेशन ईएसी एंड गेट एग्जामिनेशन, देन द एनरोलमेंट फी फॉर टेक्निकल पार्ट विच इज वेरी कंसेप्चुअली कवर्ड, बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया है। जो एनरोलमेंट फी होगी इट विल बी 2999। देयर इज नो सब्स्टिट्यूट फॉर योर हार्ड वर्क। मेहनत करोगे तो ही सफलता मिलेगा, आसानी से कोई चीज आपको हासिल नहीं होगी। और जो लोग कहते हैं कि आपको आसानी से हासिल हो जाएगा तो वो आपको उल्लू बनाते हैं, उससे ज्यादा और कुछ नहीं करते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, सब्सक्राइब टू कॉन्सेप्ट डिकोडर, लाइक एंड शेयर द वीडियो, लाइक द फेसबुक पेज, फॉलो आवर फेसबुक पेज कॉन्सेप्ट डिकोडर। जितना आप सपोर्ट करेंगे उतना हम आपके लिए और ज्यादा काम कर पाएंगे। गुड लक, थैंक यू।